क्या आपको पता है, अमेज़न जंगल दुनिया का सबसे खतरनाक जंगल है। यह जंगल इतना बड़ा है कि अंदर न्यूयॉर्क जैसे 25 सिटी समा सकते हैं। इसका क्षेत्रफल 55 लाख स्क्वायर किलोमीटर में फैला है। यही वह खतरनाक जंगल है जहां दुनिया का सबसे खतरनाक जीव ग्रीन एनाकोंडा पाया जाता है। और जो हम अभी सांस ले रहे हैं उसका 15% अमेज़न रेन फॉरेस्ट से ही आता है। इस जंगल में 1500 पेड़ पौधों की प्रजातियां पाई जाती हैं और 300 प्रकार की अजीबोगरीब प्रजाति पाई जाती है। यहाँ ऐसे ऐसे जीव पाए जाते हैं जिसके बारे में आप सोच भी नहीं सकते। आपको ऐसे ही साइंस और स्पेस में इंटरेस्ट है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।